संबलपुर में पुणी कफ सिरप जबत 120 बोतल कफ सिरप जबत सहित 30 वर्षीय जोगेश्वर राम गिरफ होती। धनुपाली थाना चारभाटी अंचल जबत होती कफ सिरप। गिरफ अभियुक्त को कोर्ट चालाण कर कफ सिरप केउठु आसिला तार तदंत चली। संबलपुर में पुणी कफ सिरप जबत 120 बोतल कफ सिरप जबत सहित 30 वर्षीय जोगेश्वर राम गिरफ होती। धनुपाली थाना चारभाटी अंचल जबत होती कफ सिरप। गिरफ अभियुक्त को कोर्ट चालाण कर कफ सिरप केउठु आसिला तार तदंत चली। संबलपुर में पुणी कफ सिरप जबत 120 बोतल कफ सिरप जबत सहित 30 वर्षीय जोगेश्वर राम गिरफ होती। धनुपाली थाना चारभाटी अंचल जबत होती कफ सिरप। गिरफ अभियुक्त को कोर्ट चालाण कर कफ सिरप केउठु आसिला तार तदंत चली।